Hello everyone, welcome back to the class of Sachin Sir, Physics the Finest, and they just wait to learn the concept. So I'm back with a new video, and from now we are gonna start a new chapter that is magnetic effect of electric current. Alright, so in this class, the key points of this lecture will be the Oersted effect, Bio-Savart law, the magnetic field due to the current carrying ring, that is the very important derivation from our syllabus, and the chapter is magnetic effect of electric current. So please don't forget to watch this video till the end to learn all this concept. So let's start the class by recalling all the previous videos. In all the previous videos of this channel, we were discussing the very first chapter, that was electric charge, electric field, electrostatic potential and capacitance, and also the third chapter, that was current electricity. All these chapters are available as a playlist. Just do one thing to learn those concepts. Go to the YouTube search box, just write Sachin Sir Physics, then from the channel session, go to the playlist, and in that playlist, all these chapters are available, okay? So anyone of you want to learn those concepts, you can use this way to learn these concepts. Okay, so let's start this class. First of all, we have to focus on Oersted's effect. Dear students, so far, in the first chapter of this series of physics, we kept our charge in a static mode. That means the charge was not moving. So we have studied the so many phenomena of that charge, that it produces electric field, and in that electric field, when another charge comes, it exerts a force on it. Because of the force, there is a displacement. So that force multiplied by displacement is called work, and that work is stored as energy, that is potential. ये सब हमारे लिए first chapter और second chapter में था. Third chapter was current electricity. In that, what we were doing? We were moving the charge because of the external source applied by the battery. Battery की वजह से वो charge को energy मिलती है और वो charge motion करता है, जो कि क्या create करता है? Yes, exactly, that is current. ये chapter number 3 था. लेकिन अब हमें कुछ अलग study करना है. That is the magnetic effect of electric current. यानी किसी भी electric current से magnetic effect produce होती है, ये सबसे पहले discover किया था Oersted ने. चले देखते हैं कि इसका इफेक्ट क्या था, ये इसका इस तरह का जो एक्सपेरिमेंट है वो कैसे लोगों के सामने आया. सो फर्स्ट ऑफ ऑल द स्टेटमेंट ऑफ दैट Oersted इफेक्ट, व्हेन अ करंट पासेस थ्रू ओपन वायर, यानी कि किसी भी ओपन वायर से जब करंट फ्लो करती है, देन इट प्रोड्यूसेस अ मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट, देन इट प्रोड्यूसेस अ मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट. होता ये है कि ये एक्सपेरिमेंट करते हुए Oersted ने बताया कि अगर आपके पास एक ओपन वायर है लाइक दिस, आप ये जो रेड कलर का वायर देख रहे हैं, दैट इज़ द नॉर्मल ओपन वायर, एंड व्हेन वी कनेक्ट दैट ओपन वायर विथ वी वोल्टेज ऑफ बैटरी एंड देर इज की, सो व्हेन यू प्लग दैट की, आप इस की में प्लग इंसर्ट करते हैं, तो यहाँ से बैटरी के प्लस से आई अमाउंट का करेंट फ्लो होता है. और यहाँ पर इफेक्ट को स्टडी करने के लिए यहाँ पर एक निडल रखा गया है, निडल, आयरन निडल, और ये देखा गया कि जब ये की को हमने इंसर्ट किया तो ये जो निडल इस पोजीशन में थी, ये शिफ्ट होके इस पोजीशन में आ गई. और सेम इफेक्ट, ऐसा ही कुछ इफेक्ट तब होता है जब हम किसी मैग्नेट के पास में किसी निडल को रखते हैं, आयरन निडल को. होता ये है कि वो मैग्नेट अपने मैग्नेटिक फील्ड से उस निडल को अट्रैक्ट करता है. इसका मतलब है कि किसी भी मैग्नेट के आसपास में क्या प्रोड्यूस है, दैट इज़ मैग्नेटिक फील्ड. इन अ सेम वे डियर स्टूडेंट, वो यहाँ पर अप्लाई हुआ कि जब बैटरी के प्लस माइनस से की को ऑन किया और बैटरी के प्लस से करेंट फ्लो हुआ, तो उस करेंट की वजह से भी वही इफेक्ट प्रोड्यूस हुई जो कि नॉर्मल मैग्नेट करता है. यानी यहाँ से जब करंट पास आउट हुआ, सो दैट यू कैन सी दीज आर द नथिंग बट दीज आर द मैग्नेटिक फील्ड लाइन के लूप हैं. दीज आर द मैग्नेटिक फील्ड लूप्स जो कि वही इफेक्ट क्रिएट करते हैं जो एक नॉर्मल मैग्नेट करता है, जिसकी वजह से ये मैग्नेटिक निडल अपने पोजीशन को चेंज करके स्ट्रेट हो जाता है. डजंट डिपेंड ऑन दैट पोजिशन, इस पोजिशन पर यह निर्भर नहीं करता कि कितना डिफ्लेक्ट होगा कितना नहीं, बट वो डिफ्लेक्ट हुआ निडल. इससे आइडिया आया लोगों के सामने, ये बातें प्रूफ हुई कि वन एवर करेंट पासेस थ्रू द ओपन वायर, इट प्रोड्यूसेस अ मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट. बट द नेक्स्ट क्वेश्चन वॉज अमेजिंग. क्वेश्चन शुड बी अराइजेस, हाउ मच काइंड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूसेस बिकॉज ऑफ द करेंट कैरिंग वायर. और ये जो क्वेश्चन बना कि किसी भी ओपन वायर से करंट अगर चलती है और मैग्नेटिक फील्ड बनता है, तो उस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी, इस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू को दूसरे साइंटिस्ट लोगों ने प्रूफ किया और इसकी वैल्यू को इस पूरी दुनिया के सामने लाया, और वो साइंटिस्ट थे
Bio-Savart. Okay, so now we'll focus on Bio-Savart law. First of all, let's see the diagram. The second point of this lecture is Bio-Savart law. You can see there is a infinite length of wire. इसको हमने इस तरह से रखा है डैश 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 दैट मीन्स इट इज़ द इन्फाइनाइट लेंथ ऑफ वायर एंड फ्रॉम दैट इन्फाइनाइट लेंथ ऑफ वायर यू कैन सी कैपिटल आई करेंट इज फ्लोइंग थ्रू दैट वायर ओके एंड व्हेन यू डिवाइड दिस वायर इनटू सो मेनी स्मॉल एलिमेंट यू विल सी देयर इज अ स्मॉल एलिमेंट दैट इज डी एल एंड व्हेन करेंट फ्लोज थ्रू दैट स्मॉल एलिमेंट दैट विल बी कॉल्ड योर आई डी एल एंड द मीनिंग ऑफ आई डी एल इज करेंट एलिमेंट करेंट का छोटा सा भाग क्योंकि हमने क्या किया है एक वायर लिया एंड वी हैव डिवाइडेड दैट वायर इनटू सो मेनी एलिमेंट्स एंड व्हेन द करंट पासेस थ्रू एनी स्मॉल एलिमेंट दैट इज सेड टू बी द करंट एलिमेंट और उस छोटे से करंट एलिमेंट की वजह से बिकॉज ऑफ दैट स्मॉल एलिमेंट ऑफ द करंट वी हैव टू फाइंड मैग्नेटिक फील्ड ऑन दैट पॉइंट पी ठीक है टास्क समझ में आया बायो सावर्ट ने ये किया कि इस वायर को बहुत सारे स्मॉल एलिमेंट में डिवाइड किया और किसी एक छोटे से स्मॉल एलिमेंट से जो करंट पास आउट हुआ उसका नाम दिया करंट एलिमेंट एंड बिकॉज ऑफ दैट करंट एलिमेंट एट अ पॉइंट पी फ्रॉम दैट वायर व्हिच मेक्स एन एंगल थीटा विद दैट एक्सिस ऑफ द वायर वेयर वी हैव टू कैलकुलेट अ मैग्नेटिक फील्ड प्रैक्टिकली इट इज फाउंड दैट एट दैट पॉइंट मैग्नेटिक फील्ड वॉज गिवन बाय दिस इक्वेशन डीबी Where B is the magnetic field, but dB is the small element of the magnetic field. Because आपने अगर आइडियल लिया है तो ये small element है वह small element of magnetic field. And that is given by that equation mu naught IDL cross r cap upon 4 pi r square. अगर हम ये cross को remove करते हैं तो we know that that is the vector product. That's why when you remove the cross, you have to use a sine theta. Okay? And in the format of magnitude, you can write that mu naught IDL r sine theta upon 4 pi r cube. You can also cancel 1 r with that. R cube. So the final answer is looking like that mu naught IDL sine theta upon 4 pi r square. That is the kind of small amount of magnetic field because of the current element. ये छोटे से भाग की वजह से आपको इतना magnetic field मिलेगा. Okay, अगर हमें complete wire की वजह से चाहिए तो हम ये बहुत बार करते हैं चैप्टर नंबर वन मैनी टाइम्स वी आर डूइंग इफ़ यू हैव अ डी एक्स इफ़ यू हैव अ डी क्यू इफ़ यू हैव अ डी आई टू गेट ओरिजिनल वैल्यू ऑलवेज यू हैव टू डू इंटीग्रेशन सो बिकॉज ऑफ दैट डी बी बाई गेटिंग इंटीग्रेशन वी कैन बी एबल टू गेट अ ओरिजिनल वैल्यू ऑफ बी दैट मीन्स इस पूरे वायर की वजह से अगर आपको पी पॉइंट पे फाइंड आउट करना है तो यू हैव टू डू integration like that b is equal to integration db so integration mu naught idl r sin theta upon 4 pi r cube you can cancel that so you'll get 4 pi r square okay ab dekhiye yahan pe ye jo idl hai that idl is nothing but that is current element as I have already explained that theta is what angle between the point and wire you can see that is the angle between that point and that wire and that mu naught is equal to 4 pi 10 power minus 7 tesla meter per ampere which means permeability of the free space okay jaise first chapter mein tha epsilon naught having value 8.85 10 raised to minus 12 coulomb square per newton meter square but that was permittivity of the free space and that is permeability of the free space dear student one thing which you have to note in your notebook while you are watching this video that epsilon naught is showing the property of electric field while mu naught is showing the property of permeability in future you will learn we cannot separate that electric field as well as magnetic field hum electric field aur magnetic field ko separate nahi kar sakte because we are surrounded by the waves and that wave is called electromagnetic waves And when you split that word electromagnetic wave, you'll come to know that electro that is electric field, magnetic that is magnetic field. That means a wave which possess some energy is the combination of both the fields. वो wave जो energy रखता है, वो तो दोनों का combination है.
सो अभी तो हम सेपरेटली स्टडी कर रहे हैं द नेचर ऑफ दैट इलेक्ट्रिक फील्ड एंड द नेचर ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, बट इन फ्यूचर यू विल लर्न कि दैट इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ द वेव इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ द फील्ड्स, इलेक्ट्रिक फील्ड एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड. सो अब मैं आपको वो इक्वेशन एक्सप्लेन करता हूँ जहाँ से ये म्यू नॉट और एप्सिलॉन नॉट आपस में जुड़े हुए हैं. वी ऑल नो दैट द स्पीड ऑफ लाइट, वी ऑल नो अबाउट दैट स्पीड ऑफ लाइट, दैट इज फिक्स्ड वैल्यू. And it is c is equal to 3 into 10 power 8 meter per second. And the equation of that c is given by this. C is equal to 1 upon under root mu naught and epsilon naught. So that I can write c square is equal to 1 upon mu naught epsilon naught. And when you make a subject mu naught, that will be 1 upon c square epsilon naught. Now, we have a value of that c square that will be 9 into 10 power 16, that is c square, and epsilon naught absolutely 9 into 10 power minus 12. And when you solve this, you will get the same value, 4 pi 10 raised to minus 7, exactly of that. So from that equation, you can see these are the properties of the waves, electromagnetic waves ki property hai, which you will learn in the future, theek hai? But abhi for the knowledge, you should remember that we cannot separate electric field as well as magnetic field. Because kahin na kahin Oersted ke effect se ye idea aa raha hai ki when current passes through that wire, it produces a magnetic field. So in the future, you will learn how can I again get a value of electric current by the help of that magnetic field. Are you getting my point? Right now, what we are doing? We are creating current because of the magnetic field. And in future, you will learn the chapter of physics, that is electromagnetic induction, where you will see how to get a value of current by changing the value of magnetic field. So please keep these things in your mind, taki aapki curiosity physics ke saath bani rahe. And as I have already explained in my so many videos, that physics is a very, very lovable subject. If you learn the physics by clearing the concepts of it, you will fall in love with it. आपको किसी और चीज़ों की जरूरत, सॉरी कुछ भी ज़रूरत नहीं होगा इस दुनिया में, मोहब्बत हो जाएगी, इश्क हो जाएगा आपको फिजिक्स के साथ. सो प्लीज़ पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, इसके कॉन्सेप्ट को क्लियर करते रहिए. तो देखिए, ये था हमारा इक्वेशन, डिटेल में चले गए हम. b इज इक्वल टू म्यू नॉट आई डी एल अपॉन 4 पाई आर स्क्वायर साइन थीटा. अभी हम डिस्कस करते हैं इसके डायरेक्शन की. देखिए, अगर आपसे पूछता हूँ कि इस पॉइंट पे यहाँ पे क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड, या यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? विल इट बी ज़ीरो और विल इट बी मैक्सिमम? 100% इट इज़ गोइंग टू ज़ीरो. बिकॉज वन आई टॉक अबाउट दिस पॉइंट, देन दिस पॉइंट इज एक्चुअली ऑन द एक्सिस ऑफ दैट वायर. ये उस वायर के एक्सिस पर है. And if that point is on the axis of the wire, that theta will be zero. And when the theta will be zero, when you take sine zero, that will be zero. There will be no magnetic field. है ना? So on the axis, you cannot get a magnetic field. आप magnetic field ला ही नहीं सकते. तो best magnetic field कहाँ पर मिलेगा? अगर आपके पास theta zero है, तो मैग्नेटिक फील्ड भी जीरो है. बेस्ट मैग्नेटिक फील्ड हमें मिलेगा एक्चुअल में परपेंडिकुलर, ऐसे. व्हेन योर थीटा इज 90 डिग्री, यू विल गेट योर मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड, बिकॉज साइन 90 इज व्हाट? 1. अंडरस्टूड? सो मैग्नेटिक फील्ड इज नॉट अ स्केलर क्वांटिटी, सिमिलर टू इलेक्ट्रिक फील्ड. इट इज नॉट अ स्केलर क्वांटिटी, बट it is a vector quantity. So the question arises, if it is a vector quantity, where should be the direction of magnetic field? So there is always two types of direction of magnetic field. One is inside to our paper and one is outside to our paper or the textbook or for this board. Wo direction kaise hota hai inside and outside? Please take a screenshot, then we'll discuss that method, how to get a direction of magnetic field. Alright students, so we were discussing the direction of magnetic field. See, to get a direction of magnetic field, you have to use a right hand thumb rule. Yes, you have to use right hand thumb rule. And how to use that? I'm giving you example, please concentrate on it.
Suppose this is the wire we are talking about, the direction of magnetic field because of that wire. So you have to hold that wire in that way. Your direction of thumb should be in the direction of current. For example, if this wire has a current in that direction, you are watching videos, so aapke liye right side, is direction mein current flow ho raha hai. So aapko apne right hand ko is tarah se hold karna hoga, kuch is tarah se. ठीक है, जहाँ पे आपका जो थंब है वो करंट के डायरेक्शन में रहे. देन यू हैव टू ऑब्जर्व योर फोर फिंगर्स. ये आपके फोर फिंगर्स, अगर मेरा डिज़ायर पॉइंट यहाँ है तो मेरे फोर फिंगर्स को देखिए, वो आपकी तरफ आ रहे हैं. सो द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज इन दिस वे, इट इज़ कमिंग टूवर्ड्स योर साइड. और जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो कभी भी ऐसे निकलता नहीं रहता, इट ऑलवेज क्रिएट्स अ क्लोज लूप. अगर ये आपके साइड गया है तो ऐसे घूमते हुए सर्कुलर लूप बनाते हुए ये इस साइड भी आएगा. सो व्हाट आई एम सेइंग इज कि आपने पहले डायरेक्शन फिक्स कर लिया थंब का, उसके बाद आप अपने फोर फिंगर्स को ऐसे रोटेट करा दीजिए. तो इस वाले पॉइंट पे ऐसे आउटसाइड हुआ आपके लिए, आउटसाइड, और इस वाले पॉइंट पे यहाँ पे वो इनसाइड हो गया. सो इट इज़ इन दिस वे. अभी लेकिन हमें आउटसाइड और इनसाइड के फॉर्म में ही चलना है. तो चलिए एक बार फिर से यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करते हैं. सपोज दैट इज द वायर एंड आई अमाउंट ऑफ करंट इज फ्लोइंग थ्रू दैट एंड आई हैव टू गेट अ डायरेक्शन ऑफ दैट मैग्नेटिक फील्ड ऑन दैट पॉइंट पी. तो जरा सोचते हैं कि अब इसे हम कैसे होल्ड करेंगे. हमने इसे इस डायरेक्शन में होल्ड कर लिया या फिर हम इसे ऐसे पकड़ लेते हैं, क्योंकि मेरा थंब होना चाहिए करंट के डायरेक्शन में. देखिए करंट के डायरेक्शन में हो गया. अब मुझे ऑब्जर्व करना है फोर फिंगर्स को. तो ये फोर फिंगर्स उस पॉइंट के लिए ऐसे बाहर की तरफ आएंगे. तो यहाँ पर आउटसाइड है, तो इस पॉइंट पर आउटसाइड. और अगर एक पॉइंट पर आउटसाइड है तो दूसरे पॉइंट पर, डियर स्टूडेंट, वो इनसाइड ही होगा. आउटसाइड को हमेशा ऐसे डॉट करके रिप्रेजेंट करते हैं, और जो इनसाइड होता उसे ऐसे क्रॉस करना होता है. गॉट इट. लेट्स सी द अनदर एग्जाम्पल आपके सामने है. बस अब यहाँ पे डाउनवर्ड है, तो यू हैव टू होल्ड दैट वायर इन दिस वे. अब आप देखिए आपके फोर फिंगर्स इस पॉइंट को पकड़ने के लिए ऐसे इनसाइड हो जाएंगे. यू कैन डू दिस ऑन पेपर. ठीक है, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं. तो ये जो पॉइंट है वो अंदर की तरफ गया. सो इनसाइड और आउटसाइड, तो यहाँ पर है इनसाइड. दैट मीन्स इनसाइड एंड हियर वी हैव ऑन दिस पॉइंट दैट इज आउटसाइड. आउटसाइड के लिए आपको क्या करना है, डॉट, और इनसाइड के लिए क्या करना है, क्रॉस. ऑलराइट, सो ये था डायरेक्शन ऑफ दैट मैग्नेटिक फील्ड. नाउ द बिगेस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस लेक्चर, दैट इज द डेरिवेशन ऑफ अ मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू करंट कैरिंग रिंग. यस, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन. लेट अस सी द कॉन्फ़िगरेशन. थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लगेगा, बट जैसे जैसे आपको लेक्चर में बोलूंगा वो ध्यान देंगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा. सबसे पहले तो वी हैव अ रिंग. यू कैन सी दैट ब्लू पार्ट, दैट इज अ टाइप ऑफ रिंग. एंड द रेडियस ऑफ दैट रिंग आई टुक इज दैट इज स्मॉल ए. ऑलराइट, सो दैट इज द रिंग. And the current capital I is flowing through that ring. उस ring में से capital I current flow हो रही है. Ring के center से, यानी कि यहाँ से ring ऐसे है, कुछ इस तरह से ring है, और उस ring के center से at a distance x there is some point where you have to calculate a magnetic field. ठीक है, इस point पे आपको magnetic field calculate करना है. So initially what you have to do is take a small element. तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो portion हमने draw किया है that is a small element. And because of that small element on this point I have to calculate a magnetic field. Suppose the angle between that portion and that line is phi and the distance from that point to this current element is r. Okay? I repeat. Small r is the distance from that element to that point. और अब आप जैसे ही यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये ब्लू कलर की जो लाइन आप देख रहे हैं दैट इज db, मैग्नेटिक फील्ड. हाँ, ये क्वेश्चन है कि ये ऐसे ही क्यों है. तो अभी थोड़ी देर पहले लेक्चर में देखा आपने कि वी गेट अवर मैग्नेटिक फील्ड, बेस्ट मैग्नेटिक फील्ड और द मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड ऑलवेज परपेंडिकुलर. तो ये आइडियल है और ये वो एक्सिस है, तो परपेंडिकुलर में ही हमें मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम मिलेगा. इसीलिए इस लाइन के एग्जैक्ट 90 डिग्री पे हमने डीबी ड्रॉ किया है. ओके, सो वन दिस एंगल इज फाइव, दिस एंगल इज 90, दैट रिमेनिंग एंगल विल बी 90 माइनस फाइव.
ओके अब अगर ये 90 माइनस फाइव हो गया, ये 90 हो गया, तो यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन आप देख सकते हैं, उससे हमारी जो मेन मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, ये वाली मेन मैग्नेटिक फील्ड है, उसने फाइव जितना एंगल बनाया। फाइव कैसे हुआ, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये ऐसे स्ट्रेट 180 होगा, ये है 90 माइनस फाइव, ये है एग्जिट 90, तो आप 180 से 90, 90 माइनस 95 करेंगे तो फिर ये हो जाएगा फाइव, एग्जिट फाइव। ओके, सो वन एवर एनी मैग्नेटिक फील्ड और एनी वेक्टर मेक्स एन एंगल, देर विल बी टू पॉसिबिलिटीज, कॉस एंड अनदर इज साइन। जहाँ पे एंगल होता है डियर स्टूडेंट, दैट इज ऑलवेज कॉस कंपोनेंट, एंड अगेंस्ट वन इज दैट इज कॉल्ड योर साइन। सेम सिचुएशन हो सकती है कि वेन योर करेंट एलिमेंट इज इन फ्रंट ऑफ दैट पोर्शन, इसके ठीक सामने अगर यहाँ पे होता तो सेम सिचुएशन आती है ना। ये लाइन, लुक एट दिस वैली ऑफ आर, 90 माइनस फाइव, यहाँ 90 माइनस फाइव, ये एंगल 90 क्योंकि यहाँ 90 है, ये 5, तो इसके भी दो कंपोनेंट कॉस, और फिर नीचे कौन सा हो गया साइन। फ्रॉम दैट डायग्राम यू कैन सी आउट ऑफ दैट टू कंपोनेंट, वन इज कॉस एंड अनदर इज साइन, विच वन इज रेस्पॉन्सिबल? 101% दैट कॉस इज रेस्पॉन्सिबल बिकॉज बोथ द कंपोनेंट्स आर इन द सेम डायरेक्शन, वाइल साइन फाइव विल कैंसल द इफेक्ट्स ऑफ ईच अदर बिकॉज दे आर इन द अपोजिट डायरेक्शन। इसलिए मैंने यहाँ पे स्टार्ट ही थियरी का डेरिवेशन इस तरह से किया है, रेस्पॉन्सिबल कंपोनेंट डी बी एक्स डी बी कॉस फाइव, और डी बी की जो वैल्यू है जो ये था आपके लिए, db is equal to mu naught idl sin theta upon 4 pi r square, उसमें theta की value 90 degree है, इसलिए mu naught idl upon 4 pi r square। okay, so these are the values of maximum magnetic field, और फिर ये cos phi, जस्ट बिकॉज x कंपोनेंट रेस्पॉन्सिबल है इसलिए डी बी एक्स इज इक्वल टू डी बी कॉस फाइव हमने लिख दिया। ठीक है, अब अगर हमें डी बी एक्स से पहले हम ये सोच लेते हैं यहाँ पे कि आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी और कॉस फाइव की वैल्यू क्या होगी, तो चलिए कॉस फाइव की वैल्यू निकाल लेते हैं। इन दैट ट्राइंगल यू कैन सी, इन दैट ट्राइंगल इफ आई राइट कॉस फाइव, सो कॉस फाइव इज इक्वल टू साइड अपॉन हाइपोटेनियस, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ऐसे लोग याद करते हैं। तो ये रहा फाइव, और इस फाइव के लिए बेस है ए, so I'm going to write a, and hypotenuse you can see there we have a hypotenuse that will be under root a square plus x square by using Pythagoras theorem, so I can write r, and must remember the value of r is that a square plus x square. Okay, just place the value of cos phi in that equation of dbx, so dbx is equal to mu naught idl upon 4 pi r square, then we have cos phi, and that value of cos phi is what, a upon r, thus mu naught I a dl upon 4 pi r cube, and here we have dbx. If you observe the equation, then you'll come to know that we have to get a value of b, सो वी हैव टू डू इंटीग्रेशन। थोड़ी देर पहले भी बताया था, कंप्लीट रिंग की वजह से चाहिए तो इंटीग्रेशन करेंगे, और इंटीग्रेशन में डी के राइट साइड में एल है, तो ये पूरा का पूरा जो कंप्लीट टर्म्स है वो कॉन्स्टेंट बनेगा, एंड इट विल बी द आउटसाइड ऑफ दैट इंटीग्रेशन पोर्शन, सो म्यू नॉट आई ए अपॉन 4 पाई आर क्यूब, एंड हियर वी हैव डी एल। डियर स्टूडेंट, डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स, वैसे ही डी एल का इंटीग्रेशन एल, एल विल बी द लेंथ, और आप देख सकते हैं कि ये स्मॉल एलिमेंट है, तो इसका पूरा लेंथ इस सर्कमफेरेंस ऑफ द रिंग के बराबर होगा, इसीलिए ये आंसर आएगा म्यू नॉट आई ए, और इसका आंसर हुआ 2 पाई ए अपॉन 4 पाई आर क्यूब। तो हम यहाँ पे कुछ कैंसिल भी कर सकते हैं, पाई से पाई कैंसिल, 2 से 4 कट किया, तो म्यू नॉट आई ए स्क्वायर अपॉन 2 आर क्यूब, ऑलमोस्ट हम हमारे आंसर पर हैं, सो म्यू नॉट आई ए स्क्वायर अपॉन 2। नाउ फॉर दैट आर क्यूब आई कैन राइट ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर पावर 3/2। ये 3/2 कैसे आया, तो आप यहाँ देखिए, अगर आप आर के बारे में सोचेंगे तो आर विल बी ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर की पावर हाफ,
So at the same time, if you have to get a value of r cube, so that r cube will be that a square plus x square power 3/2. Dear student, ye jo equation hai, ye aa chuka hai because of the current carrying magnet ring. We have a magnetic field mu naught I a square plus x square power 3/2. But for the n turns, agar aapke paas n turns hai is ring ke andar, n turns hai, to aapke equation ko iske saath multiply karna hai. Mu naught n I a square upon 2 a square plus x square power 3/2. और बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे कि अगर मैं ये डिजायर पॉइंट को यहां पे ले लूं सेंटर पे, एट द सेंटर, तो जरा सोचिए कि एट सेंटर क्या होगा. तो एट सेंटर आपकी जो x की वैल्यू है वो जीरो हो जाएगी, ये रिड्यूस होते होते यहां पे आके जीरो हो जाएगा. एंड इफ योर x इज गोइंग टू जीरो, तो ये देखो ये स्टेप जीरो हुआ, स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, a क्यूब और ऊपर a स्क्वायर है, तो आपका इक्वेशन बना म्यू नॉट एन आई अपॉन 2a. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, बहुत सारे कॉम्पिटिशन वाले एग्जाम्स में और हमारे एनसीईआरटी का जो सिलेबस है उसके अंदर भी बहुत सारे न्यूमेरिकल्स इससे पूछे जा चुके हैं. तो ये था डेरिवेशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू द करेंट कैरिंग रिंग. आई होप यू लाइक इट. दिस वॉज द पोर्शन. एक बार फटाफट फिर से रिकॉल कर लेते हैं बिकॉज इट इज़ जस्ट स्टार्टिंग पोर्शन ऑफ द चैप्टर. नेक्स्ट वीडियो विल बी आई थिंक इट इज़ because of the wire, we'll see the current Ampere circuital law. There is so many important topic in this chapter like cyclotron, solenoid, entoroid, sare ke sare jo videos hain one by one aapko milte rahenge. To is class mein we have covered the Oersted effect, Bio-Savart law, the direction of magnetic field, and at last magnetic field due to the current carrying ring. So I hope you like the video, and if you like the video then please don't forget to subscribe the channel, and also please share this videos to maximum students so that maximum student can take a benefit. Thank you so much for watching all the videos. Jaldi milte hain. Till then, to whatever you want to do, man, but don't trouble your mom. Thank you so much for watching all the videos.